तो हेलो गाइस, आई होप कि आप सब मेरी तरफ बढ़िया होंगे और बढ़िया मैंने गाइस चलिए शुरू करते हैं आज किस नए व्लॉग को। व्लॉग का क्या वीडियो है अपनी गाड़ी से रिलेटेड। तो व्लॉग चैनल पे व्लॉग आपको देखने को मिलेगा। तो उसमें मैंने कुछ चेंज कराया जो कि सारी पल्सर्स में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है, खासकर मेरे उसमें NS या 200cc में ज़्यादा देखने को मिलती है। भाई तो मेन चीज़ होती है इसकी चेन के जो आगे वाली स्पॉकेट होती है वो हमेशा कट जाती है और जल्दी ही डैमेज हो जाती है। तो उसको मैंने कुछ दिन पहले ही चेंज कराई है। उसके बाद से मैं उसका रिव्यू देना चाह रहा था कि कैसा चल रहा है। तो चेन बड़ी आवाज़ करती थी। अभी तो चेन की कंडीशन ये है, कल साफ़ करके मैंने ल्यूब कभी। अभी तो मिट्टी वाली जगह से आ रहा हूँ तो उस वजह से काफ़ी ज़्यादा गंदी हो गई है अपनी चेन। तो ये जो है अपना इसके अंदर दिखाने की मैं कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन दिखेगा नहीं वैसे मुझे लगता है। मैंने इसकी स्पॉकेट जो अंदर वाली चेंज कराई है, उसके बाद से भाई चेन के जो स्मूथनेस आ गई है क्या ही बताऊँ मैं। मतलब इतनी मक्खन गाड़ी चल रही है। उसके वजह फट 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 करती थी, झटके मारती थी उस चेन उसकी वजह से। उसके क्योंकि जो तीत थे वैसे ऐसे सब मुड़ गए थे, तो उसको मैंने चेंज करा दिया। लगभग मुझे कॉस्ट उसकी पड़ी थी 230 रुपीज़, बजाज का जेन्युइन। तो वही मैंने चेंज कराया, 14 तीत का आता है। तो वो चेंज कराने के बाद भाई इसकी जो मज़ा आ रहा है चलाने में क्या ही कहने यार। और मैं तो कहूँगा मेरे तरफ से फुल रिकमेंडेशन है। चेन की देखो, अभी चेन की लाइफ काफ़ी अच्छी है। पीछे की स्पॉकेट भी अपनी एकदम सही है, ख़राब नहीं है ना। तो आप सिर्फ आगे वाला अपना चेंज करवा लें स्पॉकेट, तो देखें उसके बाद जो मक्खन मलाई आपकी गाड़ी चलेगी ना, आपको स्पॉकेट चेंज करवाने की ज़रूरत ही नहीं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं किसी नई बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।